तो अभी है हम लोग आर के गोट फार्म पर और इनका पूरा सोजत का लॉट जो उतरा है कुर्बानी का लॉट है माशाल्लाह। काफ़ी अच्छे बकरे पहले बाड़े के अंदर थे बट अभी जो है सब बाहर आ चुके हैं। रेट के लिए आप लोग जो है इनसे कांटेक्ट करें। फैसल भाई का नंबर मैं आप लोगों को स्क्रीन पर दे दूँगा। माशाल्लाह काफ़ी अच्छे बकरे हैं ये सब। क्वालिटी आप लोग देख सकते हो। इन्होंने परचेजिंग पहले ही से करके रखे थे। लाइक अच्छा वेट गेन भी हुआ है। लाइक इन्होंने 3 से 4 महीना पहले ही कुछ परचेजिंग किए थे इन बकरों की। तो सब बकरे माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है और सब फुल वाइट में भी है, सिरोही है और अजमेरे में भी मिलेंगे आप लोगों को, जैसे कि आप लोग सामने देख सकते हो। माशाल्लाह एक से एक नगीने यहाँ पर और इंशाल्लाह आप लोगों को जो है मिल जाएंगे। रेट जो भी रहेगा इंशाल्लाह फैसल भाई आप लोगों को कांटेक्ट करने पे बता देंगे आप, या फिर आप लोगों को जो है यहाँ पे विज़िट करना पड़ेगा। जैसे ही विज़िट करोगे इंशाल्लाह आप लोगों को सारी डिटेल्स मिल जाएगी। और आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप लोगों को इनके बकरे कैसे लगे। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। क्वालिटी वाइज नो डाउट बकरे सभी के सभी माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं। ये सब देखें आप बकरे, इनमें आप सिरोही भी देख सकते हैं। अच्छे वेट पर है, 65 से लेके 100 किलो के तक बकरे इनके पास में है। वेट मशीन इनके पास है, उसके लिए नो डाउट वेट मशीन करके ही लाइक आपको कांटा वगैरह दिखा कर ही बकरे दिए जाएंगे। ऐसा कुछ नहीं है, नक पे तो नहीं, मेरे ख्याल से आप लोगों को वेट पे ही मिलेंगे बकरे। तो आप लोग जो इनसे कांटेक्ट करिए। ये था फैसल भाई का एक कुर्बानी का लॉट जो कि सेल के लिए उतरा है। अगर ये बिक जाता है तो शायद इसके बाद और बकरे भी इनके पास आने वाले हैं। सो ये बस एक शॉर्ट अपडेट था आप लोगों के लिए। तो अगर जो कोई भी इंटरेस्टेड है तो आप लोग आके जो है विज़िट कर सकते हैं फैसल भाई के फार्म पर, आर के गोट फार्म पड़ेगा भिवंडी में। ये तो इनका फार्म है माशाल्लाह। ये भी सब बकरे आप लोग देख सकते हो। कोई कस्टमर भी आए हैं तो फैसल भाई उनको बकरे बता रहे हैं। सो बस ये शॉर्ट अपडेट था। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बकरे कैसे लगे वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो थैंक यू सो मच एंड अस्सलाम वालेकुम।